ही बनाते हैं। जैसे ये इस एयर शाफ्ट के अंदर चाबी टूट गई थी तो हमने ये एल्युमिनियम की चाबी बना के लगाई है। हम एयर शाफ्ट रिपेयर भी करते हैं, बनाते भी हैं। आपको अगर इस बारे में मालूम करना हो तो हमसे ज़रूर रब्ता करें। हमने अभी बाहर एयर शाफ्ट देखी, उसकी ये चाबियाँ टूट गई थी, तो ये चाबियाँ टूट गई थी, इसकी जगह हमने ये एल्युमिनियम की नई चाबियाँ बना के लगा दी। तो आपके पास अगर एयर शाफ्ट आप बनाना चाहें तो हम आपको एयर शाफ्ट भी रिपेयर करके दे सकते हैं।